लोग इतना मार दिए कि देख लीजिए इसका हालात, पैंट खुल गया है, इसका चेहरा देख लीजिए। आखिर कौन है ये बंदा जो यह पुलिस वाला रोते हुए इसे थाने ले जा रहा है? जी हाँ दोस्तों, ये कोई मामूली आदमी नहीं बल्कि इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेन चोर है। इसे लोगों ने पकड़कर बहुत पीटा। दरअसल यह वीडियो पटना रेलवे स्टेशन का है, जहाँ ये चोर ट्रेन में घुसकर सभी लोगों के लगभग 700 मोबाइल फोन चुरा लिया था और कट्टे में भरकर जैसे ही ट्रेन से कूदा तब लोगों ने पकड़ लिया और अपने मोबाइल चेक किए तो सब चोर के कट्टे में भरे हुए थे। तभी गुस्से में आकर पूरी ट्रेन के लोग अपना मोबाइल लेते जा रहे थे और इस चोर की खूब अच्छे से धुलाई करते जा रहे थे। तभी पुलिस ने इसको पकड़कर थाने में बंद कर दिया। दोस्तों, आप इस चोर के बारे में क्या कहना चाहेंगे? वीडियो को लाइक करके कमेंट में जरूर बताना।